नमस्कार दोस्तों, आपका हमारा यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में फ़ोनिक ड्रिल करेंगे वोवेल यू का। ठीक है, तो हम लोग छोटा छोटा वर्ड पहले दिखाते हैं लिख के, फिर उसमें एक आध लेटर जोड़ते जाएंगे शुरू में और देखते हैं कैसे पढ़ते हैं, फ़ोनिक ड्रिल करते हैं, है ना। तो यू से बनने वाले कुछ छोटे छोटे वर्ड, यू एन, इसको क्या पढ़ेंगे? अन, है ना। और यू बी, इसको पढ़ेंगे अब, अब, ठीक है। और यू एम, इसको पढ़ेंगे ठीक है। उसके बाद पढ़ेंगे यू जी, इसको पढ़ेंगे अग, ठीक है। ये हुआ। और अगला हम पढ़ेंगे यू डबल एल, इसको क्या पढ़ेंगे भाई? इसको पढ़ेंगे अल, ठीक है। और यू पी, इसको पढ़ेंगे अप, ठीक है। और इसको पढ़ेंगे यू डबल एफ, अफ, है ना। यू शी के, इसको क्या पढ़ेंगे? अक। तो इन छोटे छोटे वर्ड जो यू वोवेल से बने हैं, इसके पहले हम कुछ कुछ लेटर डालते हैं और इसे नया वर्ड बनाते हैं। जैसे अन साउंड करेगा, कई लेटर जोड़ेंगे और अन साउंड वाले वर्ड बनाते हैं। जैसे कि हो जाता है यहाँ एस यू एन, सा अन, शन, ठीक है। बी यू एन, अन, बन, ठीक है। आर यू एन, अन, रन, ठीक है। और क्या? जी यू एन, गन, गन, ठीक है। और क्या? आर यू एन हो गया रन, ठीक है। फन, एफ यू एन, फन, फन, ठीक है। और इसके बाद यू बी, अब से रिलेटेड हम कुछ वर्ड पढ़ते हैं। तो पहला देख लेते हैं, टी यू बी, क्या हो जाएगा? अब, टब, है ना। हो जाएगा सी यू बी, अब, कब, है ना। हो जाएगा पी यू बी, अब, पब, है ना। और आर यू बी, अब, रब, एस यू बी, अब, सब, ठीक है। इस तरीके से आपका भी ख़त्म हो गया। अब का बनाते हैं, यू एम, तो जी यू एम, गम, एच यू एम, हम, एस यू एम, शम, आर यू एम, रम, एम यू एम, मम, ठीक है। अब यू जी, अग, इसको जोड़ देंगे, बी यू जी, बग, बग, एच यू जी, हग, एम यू जी, मग, आर यू जी, रग, टी यू जी, टग, ठीक है। इस तरीके से आपका भी ख़त्म हो गया। अब यू डबल एल, इसमें जोड़ते हैं डी यू डबल एल, डल, जी यू डबल एल, गल, एच यू डबल एल, हल, इसको गलत पढ़ दिए शायद तक हम लोग, इसको ऐसे नहीं पढ़ेंगे। यू डबल एल, उल पढ़ेंगे, उल, ठीक है।
DULL ड उल डुल, ग उल गुल, ह उल हुल। इसको पढ़ेंगे BULL ब उल बुल, FULL फ उल फुल। ठीक है, इस तरीके से हम ULL को उल पढ़ेंगे, उल उल। ठीक है, इसके बाद आता है UP अप, CUP का अप कप, PUP प अप पप, GUP ग अप गप, HUP हा अप हप। इस तरीके से अफ को पढ़ते हैं, CUFF का अफ कफ, MUFF मा अफ मफ, BUFF ब अफ बफ, RUFF रा अफ रफ। ठीक है, अब अक का पढ़ते हैं, UCK अक, तो हो जाएगा BUCK ब अक बक, DUCK डा अक डक, LUCK ला अक लक, TUCK टा अक टक। ठीक है, इस तरीके से हमने वोवेल यू का फोनिक ड्रिल करा। उम्मीद है आप लोग को ये फोनिक ड्रिल समझ में आया होगा, और आप भी इसे एक बार वीडियो पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके प्रैक्टिस करिए और रिपीट करिए, है ना। बार बार रिपीट करेंगे तो आपको ये वर्ड समझ में आएंगे और आप अंग्रेजी के छोटे छोटे वर्ड को पढ़ पाएंगे। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। हम अगले वीडियो में नया टॉपिक लाएंगे, और बस हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। ठीक है, नए नए लोग को शेयर भी करिए। धन्यवाद।